بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں جی آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں دوبارہ سے آپ کو اسلام آباد ایکسپریس وے کی اپ ڈیٹ شیئر کی جائے گی۔ کاک پل سے اس کا آغاز کر رہا ہوں اور یہ سامنے آپ جو دیکھ رہے ہیں لیفٹ سائڈ پہ، یہاں پر سٹاپ بنایا جا رہا ہے اور اس رائٹ سائڈ والے پورشن پہ بھی اسفالٹ لینز پہ ورکنگ چل رہی ہے۔ اور عید کی چھٹیاں تھیں، عید کی چھٹیاں ابھی جو ہے وہ ختم ہو چکی ہیں، ابھی دوبارہ سے ایکسپریس وے پہ بھی کام کا آغاز ہو رہا ہے۔ ابھی جو ہے ورکنگ تھوڑی سی آہستہ ہی چل رہی ہے، لیکن یہ ہے کہ ابھی آہستہ آہستہ کر کے انشاءاللہ ردم میں آ جائے گی اور پھر دوبارہ سے میں آپ کو جو ہے وہ اپڈیٹ کروں گا۔ یہ والا جو کاک پل کا پورشن ہے، یہاں پر کافی زیادہ جو ہے وہ رش بنا ہوتا ہے، جس کی بنیادی وجہ پلوں کے اوپر جو ورکنگ ہے وہ چل رہی ہے۔ ٹی چوک کی طرف سے آنے والی جو ٹریفک ہے وہ بھی کافی سپیڈ میں ہوتی ہے، تو اس پورشن میں کافی زیادہ جو ہے وہ حادثات بھی ہو چکے ہیں پچھلے دنوں میں، تو سی ڈی اے کو اور ایف ڈبلیو کو چاہیے کہ اس کو جو ہے وہ بہتر انداز میں دیکھیں اور یہاں پر کوئی بہتر حل نکالیں تاکہ آنے والے ٹائم میں حادثات میں کمی واقع ہو۔ پل کے اوپر جو ہے کام کافی تیزی کے ساتھ چل رہا ہے اور لیبر جو ہے وہ پہنچ چکی ہے چھٹیاں گزارنے کے بعد۔ ابھی گرمی کی شدت میں بھی کافی زیادہ اضافہ ہو چکا ہے اور پل کے اوپر جو بیریئر بن رہا ہے ابھی اس کی شٹرنگ اور آج سے ہونا شروع ہو چکی ہے۔ ایک سائڈ پہ بیریئر رہتا تھا، ابھی اس کو جو ہے مکمل کیا جائے گا۔ تو بیریئر بننے کے بعد پل کے اوپر جو ایکسپینشن جوائنٹس ہیں ان کو بھی کلیئر کر کے تو پل کے اوپر کی تمام ورکنگ انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں مکمل ہو جائے گی۔ اب یہ والا پل جیسے ہی آپ کراس کریں اور کھنا پل کی طرف جاتے ہوئے، اس کے جو اینڈنگ پوائنٹ ہیں اور اسٹارٹنگ پوائنٹ پل کے، ان دونوں کے اوپر جو ہے گریڈنگ کمپیکشن ہو رہی ہے۔ یہاں پر یہ کرش اور ریت کا جو مکسچر ہے وہ ڈال کے اس کو کمپیکٹ کیا جا رہا ہے، ساتھ ساتھ جو ہے روڈ رولرز آپ دیکھ رہے ہیں وہ چل رہے ہیں کافی تیزی کے ساتھ، مشین ورک ابھی چل رہے ہیں۔ تو ابھی کچھ مشینیں ہی آپ کو جو ہے نظر آئیں گی کیونکہ زیادہ تر لیبر ورکنگ سے جو ہے سائٹ پہ تھی، ابھی چھٹیوں پہ تھی، لیکن ابھی دوبارہ سے آغاز ہو رہا ہے۔ یہ سامنے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ایک جو ہے ایکسکیویٹر لگا ہوا ہے، یہ پرانا جو روڈ کا ٹکڑا ہے وہ کھاڑا جا رہا ہے ٹی چوک سے لے کے گلبرگ تک، اس کو جو ہے چار رویا کیا جا رہا ہے، اس سے آگے زیرو پوائنٹ تک پانچ روز ہیں ایک سائٹ کے اوپر۔ مڈ کے پورشن میں جو گرینری کا پوائنٹ ہے اس کو بھی اپڈیٹ کیا جا رہا ہے اور یہاں پر جگہ جگہ پہ بس اسٹاپ بھی آپ کو بنتے نظر آئیں گے، جہاں سے پیدل چلنے والے حضرات اور موٹر سائیکل سوار آسانی کے ساتھ ایک سائٹ سے دوسری سائٹ جا سکیں گے، کیونکہ یو ٹرن جب نہیں ہوں گے تو سگنل فری ہوگی ایکسپریس وے، کافی سارے لوگ شارٹ کٹ کے چکر میں حادثہ کر بیٹھتے ہیں۔ ابھی جو ہے ریور گارڈن کا ایریا آ چکا ہے اس کے بالکل فرنٹ کا، یہاں پر اس کو ڈائریکٹ انٹرنس تھی پہلے اور ابھی جو ہے جاپان روڈ انڈر پاس کے نام سے جو آگے ورکنگ چل رہی تھی، انٹرچینج بھی اسے آپ کہہ سکتے ہیں، تو اس کو ڈائریکٹ اس کے ساتھ کنیکٹ کر دیا گیا ہے، سروس روڈ جو ہے وہ دے دی گئی ہے، تو اس کے اوپر بھی کام چل رہا ہے۔ ابھی چل کے اس کے اوپر نظر ڈالتے ہیں۔ پہلے اوپر کا جو پورشن ہے وہ تو میں کافی دنوں سے آپ کو دکھا ہی رہا ہوں، یہ والا پورشن نہیں دکھایا ہوا تھا، آج ادھر چلتے ہیں اور اس میں جو کام کا چل رہا ہے انڈر پاس کے ایریے میں، یہاں پر جو راؤنڈ اباؤٹ ہے تو یہاں پر بھی یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو انٹرنس والی سائڈ ہے یہ جو لوپ بنی ہے تو اس کے اوپر بجری اور گیڑا ڈال کے اس کو بھی کمپیکٹ کیا گیا ہے، ابھی یہاں پر اسفالٹ کی تیاری کی جا رہی ہے، انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں اسفالٹ کیا جائے گا۔ اور سامنے جو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کلورٹ بنی ہوئی ہے، برج کلورٹ اسے کہا جاتا ہے، انڈر پاس کے طور پہ بھی یوز ہوگی، تو وہ بھی انشاءاللہ ابھی آنے والے دنوں میں اس کا جو دونوں راؤنڈ اباؤٹ ہیں ان کے ساتھ اس کو کنیکٹ کیا جائے گا۔ سامنے یہ سروس روڈ کا ایریا آ چکا ہے اور یہ سامنے جو آبادی آپ کو نظر آ رہی ہے ریور گارڈن کی ساری آبادی ہے اور اس کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہو جائے گا، ڈائریکٹ جو ہے دونوں گیٹ ریور گارڈن اور سوان گارڈن کا آپس میں سروس روڈ کے تھرو کنیکٹ ہو جائیں گے۔ اور اسی کے ساتھ ہی یہ انڈر پاس کا ایریا بھی ہے، اسی راؤنڈ اباؤٹ سے ہوتی ہوئی ٹریفک جو ہے دوسری سائڈ پہ جاپان روڈ کی طرف بھی جا سکے گی۔ اس کے اوپر بھی ابھی ایک گریڈر لگا ہوا ہے، ساتھ ساتھ گیڑا ڈال کے اس کو جو ہے وہ بکھیرا جا رہا ہے۔ یہاں پر بھی واٹر پوزر جو ہے سپرے کر رہے، سپرے کرنے کے بعد اس کو جو ہے انشاءاللہ مزید اوپر جو ہے روڈ رولر سے کمپیکشن اس کی جائے گی، پھر جو ہے اس کے اوپر اسفالٹ کیا جائے گا۔ زیادہ تر جو ایکسپریس وے کا پورشن ہے وہ کلیئر ہو چکا ہے، بس کچھ پورشن ایسے ہیں جہاں پر اسفالٹ کیا گیا ہے لیکن ان کے اوپر ابھی فائنل لیئر رہتی ہے اور جوائنٹس ابھی یہ سامنے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جس طرح سے کافی زیادہ کٹ بنے ہوئے ہیں جہاں پر حادثات معمول بن گئے ہیں موٹر سائیکل والے حضرات کے،
जो लोग पहली दफ़ा सफ़र कर रहे हैं। अभी आजकल ईद के दिन थे तो उन दिनों में भी काफ़ी हादसात यहाँ पर हुए हैं, जिसकी बुनियादी वजह जो है रोड के ऊपर ये कट वगैरह जो बने होते हैं, अमूमन जोड़ होते हैं सड़क के, तो वहाँ पर मोटरसाइकिल वाले हजरात जो है वो गिर जाते हैं। तो FWO को इस बारे में भी थोड़ा सोचना चाहिए, ताकि ये ईद की जो छुट्टियाँ होती हैं इनमें काफ़ी सारे लोग इस्लामाबाद शहर का रुख करते हैं, बाहर से काफ़ी सारे भी लोग आते हैं मोटरसाइकिल पर भी, उनके भी हादसे का चांस काफ़ी ज़्यादा होता है। ये वाली जो अभी आगे आपको साइड नज़र आ रही है स्वाग गार्डन से एग्ज़िट वाली, और साथ ही राइट साइड वाला पोर्शन अगर आप देखें तो यहाँ पर भी एस्फाल्ट कर दिया गया है, और अभी कार्ड ब्लॉक्स लगाने का सिलसिला भी इंशाल्लाह आने वाले दिनों में शुरू हो जाएगा। इस एरिया में आपको कहीं पे भी जो है वो लेबर या मशीनरी इतनी नज़र नहीं आ रही किसी साइड पर भी, टोटली जो है थोड़ी सी लेबर है। काकुल के पोर्शन में अभी उन्होंने वर्किंग स्टार्ट की है, वो भी वही वाले लोग होंगे जो करीब के होंगे, ज़्यादातर जो दूर के लोग थे वो भी छुट्टियों पे थे, और इंशाल्लाह सोमवार से बाकायदा तौर पे काम का आगाज़ होगा। अभी नेवल इनकरेज का एरिया आ रहा है, यहाँ पर भी एक बस स्टॉप जो है बनाया जा रहा है, काकपुल से लेकर नेवल इनकरेज तक टोटल जो है ये चौथा बस स्टॉप है। यहाँ पर जो पुल बनाए जाने हैं वो भी काफ़ी हैं, मतलब 3 से 4 पुल जो है इस एरिया तक बनेंगे, उससे भी काफ़ी ज़्यादा लोगों को फ़ायदा होना है। इंशाल्लाह काम की स्पीड जो है आने वाले दिनों में मज़ीद तेज़ होगी, और आगे मानसून भी आ रहा है, उससे पहले पहले जो कच्चे ट्रैक हैं उनको क्लियर किया जाएगा। और यहाँ पर रोड की चौड़ाई थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है नेवल इनकरेज के एरिया में, क्योंकि इस एरिया में रश भी काफ़ी होता है। ग्रीन बेल्ट जो है सारा का सारा अभी बिखरा पड़ा है। अभी CDA से यही गुजारिश है कि प्लांटेशन ज़्यादा से ज़्यादा की जाए, ताकि गर्मी का जो जोर है वो कम हो सके, क्योंकि कंक्रीट का जंगल तो हर तरफ बन चुका है इस्लामाबाद शहर के अंदर भी। दरख्त जो है वो लगा दिए जाते हैं, लेकिन उनको फिर पानी लगाने का कोई इंतज़ाम नहीं होता, और फिर जो है दोबारा से वहाँ पर दरख्त जो है वो सूख जाते हैं अगर पानी ना लगाया जाए। काकपुल के पोर्शन में अगर आप देखें DHA जो फ्रंट का एरिया है, वहाँ पर बेहद दरख्त लगाए गए थे जो कि भी बिल्कुल सूख चुके हैं, और ग्रीनरी का जितना एरिया है वो भी देखने के काबिल भी नहीं रहा। हालाँकि गुलबर्ग ग्रीन का अगर एरिया आप देखें तो वो कितना ज़बरदस्त है, और इसको कैसे मेनटेन रखा गया है, अगर इसी तरह से इसको भी मेनटेन रखा जाए तो क्या ही बात है। बंडर पुल आ चुका है, और इसके ऊपर भी अभी ये ऊपर जो पिलर्स के ऊपर पेट्रोजम बनाए जा रहे हैं उन पे भी काम चल रहा है काफ़ी तेज़ी के साथ। अभी आज का लेबर जो है वो मौके से गायब ही है, क्योंकि छुट्टियां थी, इन लोगों का भी हक होता है, वैसे तो साल में इनको कम ही छुट्टी मिलती है, छुट्टी वाले दिन भी इनका अमूमन ओवर टाइम होता है, तो ये हफ्ता इन लोगों ने बिल्कुल रेस्ट की है। इंशाल्लाह अभी आगे ये लोग शुरू हो जाएंगे, और इस गर्मी में इनके लिए ये काम काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। अल्लाह पाक इनके रिस्क माल जान में भी जो है उबरते अता फरमाएं। अभी हम लोग रुके थे नीचे देखने के लिए कि क्या कोई पोजीशन है काम की, तो सामने ये बाइक वाले साहब भी आके रुक गए। ये भी अभी देख रहे हैं कि ये लोग क्यों रुके हैं, पीछे भी हमारे 2 बाइक आके रुक गए थे। तो हमारी कौम का ये अलमी है कि एक बंदा अगर कुएं में छलांग लगा रहा है तो बाकी भी पीछे लाजमी लगाएंगे कि इसने क्या हासिल किया छलांग लगा के, तो कोई मतलब आवाम को समझ नहीं है। एक बेड़ जिधर चल पड़ती है पीछे बाकी बेड़े भी जो है उसी स्पीड में चलना शुरू हो जाती है। स्वांग गार्डन के बिल्कुल सामने वाला एरिया आ चुका है, यहाँ पर भी ऊपर एक पार्क बनाया जा रहा है काफ़ी ज़बरदस्त, और पैदल चलने वाले जो वॉक वगैरह करते हैं लोग उनके लिए भी काफ़ी ज़बरदस्त एरिया बन रहा है। दूसरी साइड पर जनाह गार्डन का एरिया है, और यहाँ पर इन लोगों के लिए भी काफ़ी मुश्किल है, डायरेक्ट ये लोग कनेक्ट नहीं है। यहाँ पर जो PWD अंडरपास है तो इन लोगों को आगे नेवल इनकरेज इंटरचेंज जो है इस्तेमाल करना पड़ रहा है, और यहाँ पर डायरेक्ट जो ये लोग आ जाते थे रोड की दूसरी साइड पे, तो उस वजह से हादसा भी होता था, और अभी ये यू टर्न भी ख़त्म कर दिए गए हैं सारे के सारे, तो इन लोगों के लिए काफ़ी मुश्किल हो रही है। ये सामने भी अभी रोड के ऊपर अगर आप कट देखें कंक्रीट और एसफाल्ट का जो जोड़ होता है, तो एक फाइनल लेयर रहती है, पता नहीं FWO इसमें क्या अभी देखना चाह रहा है या CDA कोई इसके ऊपर वो फाइनल करे इसको, ताकि जान जो है वो छूट सके। अभी मैं इस देखो तो रॉन्ग साइड पे बाइक चला रहा हूँ, फास्ट ट्रैक में चल रहा हूँ सिर्फ ये आपको दिखाने के लिए, तो अभी बाइक में ऊपर भी नहीं चढ़ा सकता, अगर कोई और मेरी जगह होता तो वो चढ़ा के अभी तक एक्सीडेंट कर बैठता। PWD अंडरपास का एरिया आ चुका है, इसमें PWD की जो आबादी है और स्वांग गार्डन की वो डायरेक्ट जो है कनेक्ट है इस अंडरपास के साथ, लेकिन जनाह गार्डन को किसी किस्म की जो है कनेक्टिविटी नहीं मिली हुई, उसके लिए भी कनेक्टिविटी ज़रूरी है ताकि वो भी इसके सनार साथ जो है कनेक्ट हो जाए। अभी इस अंडरपास के एरिए में भी अगर आप देखें तो ग्रीनरी की जो हालत है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुई हुई है, बहुत ही मतलब जो घास वगैरह है जो भी है वो सूखा हुआ है, पौधों का भी कोई हाल नहीं है, तो इनको अगर पानी वगैरह टाइम पर दिया जाए, बारिशें तो हो नहीं रही, मौसमी हालात भी आजकल के आपको पता ही हैं, आंधी तूफान आता है बस, जो दरख्त हैं थोड़े बहुत वो भी गिर जाते हैं,
इनको अगर टाइम से पानी दिया जाए तो काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाए, दरख्त जो है जल्द से जल्द बड़े हो गए। ऐसे तो ज़्यादातर जो रोड के किनारे दरख्त लगाए जा रहे हैं वो ज़्यादातर वही दरख्त है जो कि डेकोरेशन पीस ही आप समझ लें वो, या छोटे दरख्त हैं। जीटी रोड पे अगर आप रवाद से आगे की तरफ जाएं तो काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े दरख्त आपको नज़र आएंगे। उस तरह के अगर दरख्त भी लग जाएँ, कीकर हो गया या इस तरह के, तो वो नीम के दरख्त भी, इस तरह के दरख्त जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा सहूलत होती है, उनसे गर्मी का जो ज़ोर है उसको कम करते हैं। सफ़ेदे के दरख्त अमूमन लगाए जाते हैं, वो कम लगाए जाएँ या उनको ख़त्म किया जाए ताकि पानी का जो मसला है उस वजह से बन जाता है। अभी ये आ चुका है PWD रेलवे लाइन का एरिया, यहाँ पर भी ये रोड जो है काफ़ी सारी अभी रह गई है, कोई 500 मीटर कट रहा है, कभी इस पर एसफाल्ट ना रह गया और कंक्रीट भी। फिलहाल जो है आगे पुल के ऊपर वर्किंग कंप्लीट होगी तो तब इसको क्लियर किया जाएगा। फिलहाल जैसे ही गाटर यहाँ से उठाए गए हैं तो उसके बाद यहाँ पर ये जो सड़क का एरिया है उसको भी क्लियर किया जा रहा है। ये सामने भी एक मशीन आपको नज़र आ रही है, ग्रेडर जो है वो चल रहा है, फिलहाल गेड़ा वगैरह जो है इसको क्लियर कर रहा है डाल के, क्योंकि पुल के ऊपर अभी कोई किसी किस्म की वर्किंग हमें नज़र नहीं आ रही क्योंकि लेबर है नहीं और एक ही बस ये भाई साहब हैं जो कि ग्रेडर चला रहे हैं और अपना काम कर रहे हैं। तो इनको भी सलाम है कि बाकी लोग छुट्टी पे और ये भी जो है वो काम पे पहुंच चुके हैं। करीब वाले लोगों का यही होता है कि ये फिर दूसरों की जगह रख लेते हैं और आ जाते हैं। सामने पुल के ऊपर जो है तमाम तर गाटर इंस्टॉल हैं, उनके मिड के जो जॉइंट्स हैं वो भी क्लियर हो चुके हैं और ऊपर जो लेंटर है वो डाला जा रहा है। इंशाल्लाह जल्दी इसका लेंटर भी क्लियर हो जाएगा, उसके बाद पुल की जो बाकी वर्किंग है वो भी इंशाल्लाह, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भी बुराई होना बाकी है, वो क्लियर कर दी जाएगी। पुल के ऊपर का लेंटर कंप्लीट होने के बाद साइड पे बैरियर बनेगा और इंशाल्लाह जल्दी ये भी क्लियर हो जाएगा। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, उस टाइम तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।